वाह भाई, ये रहा फोर्ड 3600। ला भाई इसका फ्रंट है, फ्रंट ट्रैक सेट का। फ्रंट ट्रैक साइड का फ्रंटल वायर क्या भाई किसान ने बहुत तगड़ा किसान है, शौक तर क्या भाई। भाई फ्रंट ट्रैक सेट का वो है इसमें मतलब। भाई ये इस ट्रैक्टर के ओनर हैं मोहित चौधरी, वहाँ मुखिया जी का है ना भाई, गाँव मोड़ा में भाई है जो। छोटा मुड़गाड़ है। छोटा ढंड मुड़गाड़ बिल्कुल है, ओके। मुड़गाड़ नहीं है भाई इसमें, टायर देख लो तुम, रबड़िंग है लेकिन पूरे हैं, अगले ओरिजिनल हैं। अब पीछे से रिव्यू तो ट्रैक्टर का बेहतरीन नीचे है, साफ सुथरा ट्रैक्टर है, बढ़िया पैसे लगा रखे। ये फोर्ड की मोहर भी है, दोनों साइड है, मतलब ट्रैक्टर भाई ना शौक के नाम का कर रखा। तो नंबर 1 हो रहा भाई इसमें। सारा काम नंबर 1 है, दूर से रिव्यू ऐसा है इस ट्रैक्टर का। रंग साफ है, सिलेंसर नाक सब नवा है, रंग बिल्कुल मॉडिफाई क्लियरिटी। क्या को डिमांड है भाई? भाई 140 है इसकी डिमांड। कुछ बार्गेनिंग भी हो जाएगी भाई? हाँ हो जाएगी भाई, देखते हैं। चलो जिस भाई ना आवश्यकता होगी, या भाई ट्रैक्टर के इंटीरियर दिखाऊँ ट्रैक्टर ये है भाई, कहीं कोई लीकेज नहीं, कुछ लीकेज नहीं। नहीं है, कुछ नहीं है, साफ सुथरा ट्रैक्टर है, गाँव मोड़ा में है भाई। जिस भाई ना आवश्यकता होगी ले सकता है, गैर चाबी कोई मेजर वो नहीं है इसमें इशू। कोई भाई भी ले सकता है इसे, और फोर्ड के तो दीवाने ही अलग हूँ।